हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल पथिक द गाइड। फ्रेंड्स, आज मैं हूँ ढोकाने वाटरफॉल नैनीताल में। फ्रेंड्स, यह जगह अल्मोड़ा से लगभग 20 किलोमीटर दूर पहले अल्मोड़ा जाते समय रास्ते में ही पड़ती है। यहाँ का व्यू काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर स्टेप फार्मिंग देखने को मिल रही है और बीच में एक छोटी सी पुलिया भी बनी हुई है और इस साइड में हरे भरे पेड़ हैं। तो फ्रेंड्स, अब चलते हैं वाटरफॉल की तरफ। और ये है कुमाऊं विकास निगम का यहाँ पे कुछ बोर्ड लगा हुआ है और यहाँ पर जाने के लिए आपको 100 रुपये का एंट्री चार्ज देना होगा। टिकट काउंटर ये है, यहाँ से आप 100 रुपये का टिकट लेकर वाटरफॉल की तरफ जा सकते हैं। तो मैंने टिकट ले लिया है और अब चलता हूँ मैं वाटरफॉल की तरफ। आपको थोड़ा थोड़ा दिख रहा होगा, वैसे तो काफ़ी दूर है, अभी मुझे वहीं जाना है, लेकिन ये वाटरफॉल का काफ़ी खूबसूरत व्यू है। फ्रेंड्स, वाटरफॉल अभी हमसे काफ़ी दूर है, लगभग यही कोई आधा किलोमीटर होगा, जहाँ पर मुझे ट्रैकिंग करके ही जानी है। अब मैं काफ़ी नीचे आ गया हूँ और यहाँ से आपको झरने का व्यू दिख रहा होगा। काफ़ी खूबसूरत और बहुत ही बढ़िया व्यू है। फ्रेंड्स, हरी भरी वादियों और पहाड़ियों के बीच बहता यह झरना काफ़ी अट्रैक्टिव है। फ्रेंड्स, अगर आप कभी अल्मोड़ा आएँ तो यहाँ आ सकते हैं। अब मैं इस वाटरफॉल के काफ़ी नज़दीक हूँ, सामने ही मेरा वाटरफॉल बह रहा है। प्रकृति की हरी भरी वादियों और पहाड़ियों के बीच बहता यह झरना काफ़ी अट्रैक्टिव है। फ्रेंड्स, अगर आप कभी अल्मोड़ा जाएँ तो आप यहाँ आ सकते हैं। यह अल्मोड़ा से लगभग 20 किलोमीटर दूर पहले पड़ता है। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप अपने फ्रेंड्स तथा फैमिली के साथ अच्छा टाइम स्पेंड कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए सैलानी आए हुए हैं और काफ़ी एंजॉय कर रहे हैं, बोटिंग, फ़ोटो भी खींच रहे हैं और यहाँ पर काफ़ी भीड़ है। फ्रेंड्स, यहाँ पर बहुत से लोग हैं। काफ़ी अच्छा और ख़ूबसूरत है। फ्रेंड्स, ये यहाँ पर कुछ केव टाइप की बनी हुई है और यहाँ पर काफ़ी लोग नहाव आ रहे हैं। यहाँ पर लोग अपने फ्रेंड्स तथा फैमिली के साथ आए हुए हैं और काफ़ी एंजॉय भी कर रहे हैं। नेचुरल ब्यूटी से परिपूर्ण उत्तराखंड काफ़ी खूबसूरत स्टेट है। फ्रेंड्स, आप यहाँ पर अपने फ्रेंड्स तथा फैमिली के साथ आकर अपनी छुट्टियाँ एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पर इस साइड में एक केव है, देखते हैं उधर चल के और केव की तरफ चलते हैं। यहाँ पर रास्ते में काई जमी हुई है। अभी तो बारिश नहीं हो रही है, अगर बारिश होती तो यहाँ पर जाना बहुत मुश्किल था, क्योंकि यहाँ पर फिसलन होती। ये गुफा ही है। फ्रेंड्स, छोटी सी गुफा है। ये एक पहाड़ी गुफा है और यहाँ पर बैठने के लिए भी जगह बनी हुई है। यहाँ का व्यू बहुत ही अच्छा और बहुत ही खूबसूरत है। फ्रेंड्स, ये इस साइड में झरना बह रहा है और नीचे देखिए कितने सैलानी आए हुए हैं। फ्रेंड्स, और एंजॉय भी कर रहे हैं। लोग यहाँ पर फोटोग्राफी का भी आनंद ले रहे हैं। ये यहाँ पर पानी भी जमा है। ये पानी उस तरफ जो पत्थर की तरफ से निकल रहा है और बाहर की तरफ जा रहा है और ये पानी आगे जाकर कोसी नदी में मिल जाएगा। ब्यूटीफुल। यहाँ पर कुछ लोग मैगी का भी आनंद ले रहे हैं नहाते नहाते।
ऐसी जगह वास्तव में फ्रेंड्स काफ़ी अच्छी लगती है, जहाँ पर सैलानी हो, एंजॉय कर रहे हों, पानी का झरना ऐसे गिर रहा हो, ऐसे वाटरफॉल हो, और वहाँ पे फ़ोटोग्राफ़र भी हैं जो कि झरने की फ़ोटोग्राफ़ी कर रहे हैं। अल्टीमेट जगह है फ्रेंड्स। यहाँ पर एक रेस्टोरेंट भी है, लेकिन फ़िलहाल ये बंद है। यहाँ पे जगह जगह चेतावनियाँ लगी हुई हैं फ्रेंड्स, ये देखिए, वहाँ भी इंस्ट्रक्शन है, एक बोर्ड उधर भी लगा हुआ है। तो यहाँ पर कुछ सावधानियाँ बरतनी है। अगर आपको नहाना है तो यहाँ पर सावधानी बरतनी है। ये छोटे छोटे पत्थरों से काफ़ी अच्छी डिज़ाइनिंग बनाई हुई है फ्रेंड्स, गोल घेरा बना हुआ है जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। और इस झरने का पानी इधर से बहता हुआ कोसी नदी में जाके मिल जाता है। यहाँ पर एक लकड़ी का पुल भी बना हुआ है जो कि बांस का बना हुआ है, काफ़ी अच्छा है, एकदम झूला पुल की तरह लग रहा है। इस पर जब जंपिंग हो रही है तो बहुत अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स। यहाँ पर एक रेस्टोरेंट भी है, यहाँ से आप टी, कॉफ़ी और मैगी जैसी चीज़ें ले सकते हैं और ब्रेकफास्ट कर सकते हैं। हल्का फुल्का नाश्ता यहाँ से कर सकते हैं फ्रेंड्स। और यहाँ पर एक सीमेंटेड पुल भी बना हुआ है, ये भी काफ़ी अच्छा है। और इधर से ये पानी उधर कोसी नदी की तरफ जा रहा है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर पानी कितना साफ़ सुथरा है, बिल्कुल कांच की तरह, बिल्कुल अंदर तक दिख रहा है। फ्रेंड्स, ये जगह काफ़ी खूबसूरत और अट्रैक्टिव है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे लोग काफ़ी एंजॉय कर रहे हैं, स्विमिंग कर रहे हैं और ये पानी में खेल रहे हैं। काफ़ी अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स। यहाँ पे ये इनका पूरा ग्रुप आया हुआ है और ये लोग अपने फ्रेंड्स के साथ यहाँ पर काफ़ी एंजॉय कर रहे हैं। फ्रेंड्स, ये जगह बहुत ही अच्छी है, यहाँ से जाने का मन तो नहीं कर रहा है, लेकिन हमें अभी यहाँ पर काफ़ी टाइम हो गया है और हमें अभी यहाँ से वापस जाना चाहिए, हमें आगे और भी जाना है। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक कीजिएगा, आगे और ऐसी वीडियोज़ पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तथा बेल आइकन को प्रेस कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो फ्रेंड्स।